Hello guys, this is SKT 90 manual truck engine and सैनी इंजीनियर मिस्टर ओम प्रकाश ये बताएंगे क्या क्या प्रॉब्लम है, क्या क्या चीज़ होता है इसमें, ये देखते हैं। तो फिर गाइस, हाँ ओम प्रकाश सर, क्या है इसमें? ये अपना पिछाई इंजन है जी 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 12 मॉडल है। जी जी अपना नॉर्मल साउंड आ रहा है। जी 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 इसमें सिलेंडर किया तो क्या क्या प्रॉब्लम होता है? जी इसका वाल्व गया हुआ था जी जी आपका ये 6 नंबर का। जी जी क्या क्या था ये इसमें? देख दिखाते सकते हैं। हैं आप, इसका पिस्टन भी जा चुका है, देखिए पास से ज़्यादा खराब है जी जी पूरा। और ऊपर इसका बाल्व भी जाके था। जी जी और ये इसी के कारण नॉर्मल साउंड आ रहा था। जी जी अभी इसको खोलेंगे करके जी जी रिपेयर करेंगे। जी जी ओके, थैंक यू।